अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे। आप अपने मोबाइल में कोई भी ऐप ओपन करते हैं, ऐप में कोई भी वीडियो चलाते हैं, ऑडियो चलाते हैं तो आवाज़ तो बिल्कुल ही नहीं आ रही। यूट्यूब पे भी नहीं आ रही, टिकटॉक पे भी नहीं आ रही, स्नैक पे भी नहीं आ रही, व्हाट्सएप पे भी नहीं आ रही, कहीं पे ही नहीं आ रही। आपने इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है आज की इस वीडियो में डिटेल देने जा रहा हूँ। तो उससे पहले जितने भी दोस्त हमारे इस चैनल पर नए हैं जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले आपने ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपका जो भी एंड्रॉयड मोबाइल है उसमें साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएं। यहाँ से इसको ना रिंग वॉल्यूम दे दें, ऑल वॉल्यूम यहाँ से इसको दे दें, ठीक है। इसके बाद अगर आपका मोबाइल साइलेंट वगैरह है तो उसको नॉर्मल मोड पे रखें। सेटिंग में आप लोगों ने सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो अगर ये इनेबल हुआ हुआ है तो इसको यहाँ से ऑफ़ कर दें। जैसे ही ये इनेबल होता है तो किसी कॉल की आवाज़ नहीं आती। इसको यहाँ से आप लोगों ने ऑफ़ कर देना है। फिर अपने मोबाइल को रिबूट या रीस्टार्ट करके चेक करें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। अगर फिर भी आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आप लोगों ने सिंपली एक काम करना है कि प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे सर्च करना है सिंपली डिसेबल हेडफोन। जैसे ये सर्च करेंगे ये थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन है फिक्स स्पीकर डिसेबल एयरफोन। इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन कर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है सेट आउट टू स्पीकर डिसेबल एयरफोन और हेडफोन। इसको आपने यहाँ से इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप दोबारा जाके किसी भी वीडियो को प्ले करें तो 100% आपकी वीडियो प्ले हो जाएगी। अगर फिर भी आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस का लिंक दे रखा है सेम टॉपिक की। आप उनमें से कोई भी वीडियो देख के अपना प्रॉब्लम सॉल्व आउट कर सकते हैं। जाते हुए हमारी वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।